वीडियो देखने से पहले और चैनल पर कमेंट करने से पहले इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों मैं शाहबाज आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इलेक्ट्रिक पॉइंट में। फ्रेंड आज मैं आपके लिए इंटेक्स का होम थिएटर रिपेयर करने वाला हूं। तो फ्रेंड जो आपने स्क्रीन पर इंटेक्स का होम थिएटर देख रहे हैं उसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि जब हम इसके दोनों स्पीकर को कनेक्ट कर रहे हैं तो उसका एक स्पीकर में से तो आवाज़ सही आ रही है, लेकिन जो उसका दूसरा स्पीकर है उसमें से कर कर इस तरीके से आवाज़ आ रही है। फ्रेंड इसके पीसीबी के अंदर 20-30 आईसी लगी हुई हैं, और अगर आप ध्यान से देखें तो सबसे लेफ्ट वाली जो आईसी है उसे देखें आप, तो उसने इसकी प्लेट को काला कर दिया है। ये देखें आप, तो इसकी पीसीबी की प्लेट है वह काली हो गई है, जिसका मतलब ये हुआ कि यह बहुत ज़्यादा गर्म हुई होगी और उसने प्लेट काली कर दी। और बाकी की देखें, बाकी में कोई ये इस तरह की काली नहीं हो रही है। तो हमें यह अंदाज़ा लग गया कि हमारी आईसी ख़राब हो चुकी है, क्योंकि यह बहुत ज़्यादा गर्म हुई होगी। तो सबसे पहले फ्रेंड हम इसको चेंज कर देते हैं आईसी को बिना चेक करे हुए। लेकिन अगर आप इसको चेक ही करना चाहते हैं तो हम 20-30 आईसी को चेक करने की वीडियो पहले ही बना चुके हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उस वीडियो को देखें और उसको चेक करना सीख सकते हैं। फ्रेंड्स आपको इसके अंदर नई आईसी लगाने से पहले इसके जितने भी रेक्टिफायर डायोड लगे हुए हैं उन सबको चेक करना है। हो सकता है कि जब आपकी आईसी ख़राब हुई हो आपके रेक्टिफायर डायोड भी ख़राब हो गए हों। ये देखिए 4 रेक्टिफायर डायोड लगे हुए हैं, आपको इनको चेक करना है। अगर ये सब सही होंगे उसके बाद ही हम नई आईसी इसके अंदर लगाएंगे, और अगर इनमें से कोई ख़राब निकलेगा तो पहले इस रेक्टिफायर डायोड को बदलेंगे, उसके बाद हम इसके अंदर नई आईसी लगाएंगे। इसके लिए आप अपने मल्टीमीटर को डायोड नापने वाले पॉइंटर पर पॉइंट कर लीजिए, और उसके बाद हम कॉन्टिन्यूटी को नापेंगे। और किसी भी डायोड में अगर बीप की आवाज़ आ जाएगी तो वह ख़राब होगा, अगर बीप की आवाज़ नहीं आएगी और कुछ रीडिंग शो होगी तो वह डायोड सही होगा। फ्रेंड इसके सभी रेक्टिफायर डायोड ठीक है, तो चलिए अब इसके अंदर एक नई 20-30 आईसी लगाते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमने इसकी आईसी तो चेंज कर दी है, लेकिन फिर भी आवाज़ बहुत ही कम आ रही है। मैंने वॉल्यूम को बिल्कुल फुल कर रखा है, लेकिन स्पीकर में से आवाज़ बहुत कम आ रही है। तो इसके अंदर अभी भी कोई प्रॉब्लम है। और ये देखिए ये स्पीकर का वॉल्यूम है, मैंने इसको बहुत बिल्कुल बढ़ा दिया, बिल्कुल फुल कर दिया, लेकिन जो गाने की आवाज़ है वो बहुत ही ज़्यादा कम आ रही है। तो फ्रेंड अब इसको हम फर्दर चेक करेंगे। फ्रेंड हम इसका वॉल्यूम कंट्रोलर को चेक करते हैं। तो फ्रेंड जो इसकी इनपुट की वायर होती है वो यहाँ से होते हुए इसके वॉल्यूम कंट्रोलर के अंदर जाती है, और वॉल्यूम कंट्रोलर से फिर इस तार के थ्रू इस वाले पॉइंट पर आती है, और फाइनली इस पॉइंट से ले इस पॉइंट पर आ जाती है। ये स्पीकर की ऑडियो है और ये बफर की ऑडियो है। तो फ्रेंड हम अब इस इनपुट की पिन को डायरेक्ट इस पर लगा देते हैं और वॉल्यूम कंट्रोलर को बाईपास कर देते हैं, और ऐसा करने से एकदम फुल वॉल्यूम पे आवाज़ सुनाई देगी। इसका मतलब ये बेस की पिन है।
तो दोस्तों इससे पता चलता है कि हमारा वॉल्यूम कंट्रोलर ख़राब है, क्योंकि जैसे ही हमने उसको बाईपास किया साउंड बिल्कुल सही तरीके से आने लग गई। तो चलिए वॉल्यूम कंट्रोल को चेंज करते हैं। तो फ्रेंड अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल से जुड़े रहना चाहते हैं तो एक कमाल की वीडियो अपने ईमेल पर मैसेज पर रिसीव करना चाहते हैं तो फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद, अस्सलाम वालेकुम।